हेलो फ्रेंड्स, अगर आपका बच्चा भी बार बार बीमार होता है, यानी कि उसे बार बार खांसी जुकाम बुखार, गले में इन्फेक्शन या कान बहता है, तो हो सकता है आपके बच्चे को एडिनॉइड हाइपरट्रॉफी हो। तो आइए जानते हैं इस बीमारी के बारे में। एडिनॉइड एक तरह की टॉन्सिल्स यानी कि ग्लैंड होती है जो हमारे नाक के पीछे की दीवार और ऊपर की दीवार के हिस्से पे एक छोटा सा टॉन्सिल टाइप ग्लैंड होता है। यूजुअली यह ग्लैंड 5 साल तक ग्रो ज़्यादा करती है, फिर धीरे धीरे इसकी ग्रोथ कम हो जाती है। पर कुछ बच्चों में इसकी ग्रोथ ज़्यादा होने से इसका साइज काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसके कारण जब बच्चा सांस लेता है तो उस सांस की नली में रुकावट आने लगती है। रुकावट आने से क्या होता है, बच्चे को कि जो सिक्रीशंस है वो वहाँ पर होल्ड अप रहते हैं, सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। हमारे कान से जो नली उसकी दीवार पर खुलती है, जिसे यूस्टेचियम ट्यूब बोलते हैं, उसके ब्लॉक होने के चांसेस होते हैं। उससे क्या होता है, बच्चे को बार बार कान में इन्फेक्शन, कान बहने की तकलीफ होने लगती है, गले में इन्फेक्शन, खांसी जुकाम बार बार होता है। बच्चा रात को बहुत तेज साउंड करके सोता है, जिसे स्नोरिंग कहते हैं। बच्चा मुंह खोल के सोता है। बच्चे की ग्रोथ अफेक्ट होने लग जाती है। फेस पे चेंजेस आने लगते हैं धीरे धीरे। दांतों की बनावट में या दांतों की शेप गड़बड़ होने लग जाती है। कैसे बच सकते हैं? अगर आपके बच्चे को ये सारे सिम्टम्स हैं तो आप तुरंत अपने नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। इनिशियल स्टेज में कुछ दवाइयाँ या स्प्रे से अपन इस बीमारी को ठीक कर सकते हैं, पर एक बार अगर ये बीमारी दवाइयों से कंट्रोल नहीं आ रही या सिम्टम बहुत ज़्यादा हैं तो लेज़र से सर्जरी करा के एडिनॉइड्स हटाए जा सकते हैं। थैंक यू।